हेलो, ये itel का 2180 फ़ोन है। इसके अंदर चार्जिंग एरर का प्रॉब्लम आ रहा है। ये आप देख सकते हैं। ये itel 2180 है। इस फ़ोन के अंदर मैंने इस कंपोनेंट को चेंज किया है, इस रेजिस्टेंस को। ये वाला रेजिस्टेंस है, मैंने इसको चेंज किया है। पहले ये लगा हुआ था, ये अपने 200 ओम का रेजिस्टेंस है। ये आप देख सकते हो, इसको 200 ओम का है ये वाला। और अभी मैंने ये 350 ओम का रेजिस्टेंस लगाया है, जो किसी भी फ़ोन के अंदर मिल जाएगा, डेड फ़ोन के अंदर। ये आप देखो 200 एम का है, मैंने लगाया 350 का है। ये भी वर्क करेगा और ये 100% टेस्टेड है मेरा लगाया हुआ। इससे चार्जिंग एरर का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया था।